भेटू आपण लवकरच. आता जाते. बाय बाय. इतना है कि भाई मत पूछो, क्या पड़ेगा. नमस्कार मंडळी. आज जाण्याला बरफ में आज सब पास सुबह सुबह रेडी हो चुके हैं. आज जाना है बर्फ में. तुझे मेरी जरूरत है, मुझे तेरी जरूरत है पापी दुनिया. सो गाइस हम सब नाश्ता करने बैठे हैं. भुर्जी और पराठे. भुर्जी, अंडा भुर्जी, भुर्जी. बैठे एक नंबर भुर्जी है. भुर्जी जोरदार है गाइस. आप भी विजिट करो गाइस. होटल का नाम मालूम नहीं है पर विजिट करो. कैफे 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 नाम ले भाई. कैफे हमारे मोहित भाई कुत्ते के साथ अपने दोस्त के साथ बैठे हैं. काय बोलतो. अभी हम लोग जाएंगे बर्फ में इस बस में. सब रेडी है भाई भाई सब रेडी है. तो गाइस हम लोग बस में बैठ चुके हैं. वाट लगा देंगे मनाली की. वाट लगा देंगे पूरे की पूरी. जय शिवाजी. रामचंद्र की जय. हनुमान की जय. नमः पार्वती पते. हर हर महादेव. तो मंडली हम लोगों ने अभी सूट पहन लिया है. तो बाकी भाई भी सूट पहन रहे हैं. अभी बर्फ के लिए जाने के रेडी. इसमें ठंडी नहीं लगेगी तो भी लग तो रही है थोड़ी थोड़ी. सूट ही ठंडे है. कलेक्शन देखो भाई. इसमें साइड ढूंढने में ज़्यादा घंटा चला गया हमारा. गाइस अभी हम मोजे लेने आए भाई. वाइट मोजे. हाँ वीडियो बना रहे हैं आप. हाँ वीडियो बना रहे हैं आंटी जी. हाय सॉक्स के वापस चालू कर. तो मंडली अपने रेडी हो गए हैं. अभी मेरा भाई भी दिखाता हूँ आपको. मेरा भाई रोमित भाई भी रेडी है. मेरा भाई तो आर्मी का जवान बना है. वाट लगा देगा मनाली की. वाट सब भाई रेडी हो चुके हैं. बालू भाई भी रेडी हो गए. बालू भाई या सब दस्ताने बस्ताने पहन लिए. जूते भी. अब कलर सेक्सी मिला है भाई. लाइट कलर मस्त बर्फ के साथ हो गया. सेला भाई भी रेडी हो चुके. सेला भाई भी रेडी. या या चलो गाइस अभी बस में बैठेंगे और 2 घंटे का सफर करके जाएंगे बर्फ में. बाय बाय. आओ चलो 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 गाड़ी निकले छे. चला मावशी भेटू आपण लवकरच. आता आम्ही जाते. बाय बाय. हाँ जल्दी आएंगे. चला भाई बस मध्ये. साल भाई कैसा लग रहा हूँ कम्प्लीट ना. तो गाइस फुल पावर 24 आवर. बाय बाय अंकल. यार अंकल मत बोलो यार.
भैया यार भैया सॉरी भैया भैया बाय बाय। मैं छोटा भाई हूँ आपका यार। तो गाइस हम बर्फ में पहुंच चुके हैं। ये कापूस पड़ रहा रही कापूस पड़ रहा भाई किलो किलो आपको व्यू दिखाओ। ये देखो बर्फ ही बर्फ है। अभी तो और 10 किलोमीटर आगे जाने के हमको। वहाँ बर्फ गजब की होगी गजब मतलब गजब बर्फ होगा। लस्सर पट्टी खा के नीचे आएंगे। बॉल मारेंगे बॉल एक दूसरे को बॉल बना बना के मारेंगे मजा आएगी। चलो मिलते हैं आइस में। सो गाइस हम पहुंच चुके बर्फ में। हमारे चारों तरफ पहाड़ियों की वादी आई है चारों तरफ। यहाँ तो अभी वॉशरूम करने के लिए रुके हैं। इससे आगे और जाने का है पूरे बर्फ में। चलो अभी बर्फ में जाके कंटिन्यू करेंगे। 5 महीने पोज भी दे रहे हैं। ला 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 ला। चारों तरफ वादिया ही वादिया। गाइस बर्फ की बर्फ मार चालू होगी। Wait a minute. गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं बर्फ में। बर्फ बर्फ बमबारी चालू हो गई। फाइनली हम आ चुके हैं। अल्लाह भाई आराम से। हम बर्फ में आ चुके हैं गाइस। एक लेट के आते थोड़ा। हाय गाइस बर्फ में लेट चुके हैं। बर्फ में चल रहे हैं गाइस। ये देखो ओ तेरी लग गई सर पे। बर्फ में आ चुके हैं। मेरा फोटो डीएसएलआर से चारों तरफ बर्फ ही बर्फ है। बहुत ही मजा। ठंडी तो बहुत है भाई माइनस में चल रहा है। ये तो जैकेट इसलिए अच्छा लग रहा है। रुको 2 मिनट। ये अपने ओ तेरी लग गई मोबाइल पे। बर्फ पे बम। बर्फ ही बर्फ है। अभी तो वहाँ ऊपर जाना है हमें। फिर यहाँ से चलते हैं। आगे हो रहा है रास्ता उधर आगे। सो गाइस हम बर्फ में ऊपर आ चुके हैं और हम अब सबसे ऊपर जा रहे हैं। सारे लोग यहाँ है लेकिन हम तीनों तब भाई हम जाएंगे ऊपर। एक ही जिंदगी है पूरा वसूल करेंगे। वीडियो कंप्लीट है। हाँ कंप्लीट है। हाय गाइस अभी थोड़ा रेस्ट करने रुके हैं। हमारे पास 2 घंटे लेकिन 2 घंटे पूरे वसूल करके जाएंगे। अभी तो और टोच पे जाने का है। बैठो सुमित भाई। गाइस आपको भी बोलता हूँ एक ही जिंदगी है। थोड़े पैसे बचा के मनाली आ जाओ। मनाली आओ। जो भी गम है दुख है सब यहाँ के भूल जाओगे। यहाँ की वादियाँ आपको सब कुछ भुला देगी। अभी और ऊपर जाके व्लॉग कंटिन्यू करते हैं। ज़्यादा बोलने से श्वास ऊपर नीचे हो रहा है। चलो हाँ गाइस मंडली धुंधला दिख रहा है सब। फाइनली हम पहुंच चुके हैं टोच पे। यहाँ से ऊपर जाना अलाउड नहीं है। ऊपर सांस लेने में थोड़ी सी तकलीफ हो रही है तो यहाँ से ऊपर जाना मना किया है। लेकिन तुम्हारे भाई हैंड तक तो आ ही चुका है। कोई नहीं है देख लो। और आपको यहाँ से व्यू दिखाता हूँ चुम्बेश्वरी है। तो गाइस दैट इज अ मनाली। क्या ही व्यू है। ये तो कम बर्फ है वरना ये जो सामने की बर्फ है वो भी दिखती नहीं है। वो दिसंबर जनवरी फरवरी में बर्फ गिरती तब होता है।
और वो मेरा भाई और तुम मेरे आ रहे धीरे धीरे करके। भाई ओ भाई अनिकेत भाई, वाह आधे रास्ते रुके, कोशिश कर रहे आने की, और हम बाकी के लोग वहाँ नीचे है। ज़्यादा दूर नहीं है अनिकेत भाई, थोड़े भी। गैस उन्हें बर्फ़ मारते हैं। वेट अ सेकेंड, मैं ग्लव्स पहन लूँ। ग्लव्स इम्पोर्टेंट है गैस, यहाँ आ रहे हो तो अंदर ही बर्फ़ चली गई है। टाटा टाटा, ये देखो। हाँ, ग्लव्स पहन ले, उसके बाद बमबारी चालू करते। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। थक गए भाई, थक गए। हाँ हाँ गाइस, यहाँ ऊपर ऑक्सीजन लेने में काफ़ी तकलीफ पड़ रही है, लेकिन एक बार तो एक्सपीरियंस करना ही था। भाई हाय सर, हाय सर, आ जाओ। सब भाई मुझसे सब धीरे धीरे करके आ रहे हैं। और मोहम्मद उमित भाई आधा आ गए। गाइस सच्ची में बहुत ही सुंदर वेदर है। अभी थोड़ा फोटोशूट और रील्स के लिए वीडियो उतार के वही में नीचे जाके बकचोदी करके बाकी के साथ चलिए भाई लोग आए तभी वापस कंटिन्यू करेंगे। हमने हालत आगे कुछ ऐसे कर दिए और भाई अभी हम लोग नीचे उतरे हो रहे हैं भाई। अभी लसर पट्टी खाते खाते नीचे जाएंगे। देखो भाई, देखो भाई को लड्डी खाते खाते अभी हम भी लसर पट्टी खा के नीचे उतर के वीडियो फोटोज हो गए। अभी नीचे बकचोदी थोड़ी करके फिर नेक्स्ट लोकेशन पे चलो। अभी पहाड़ उतर के आ गया। अभी सूप पी रहे, सूप। बहुत ठंडी लग रही है। ठंड इतना है कि भाई मत पूछो, ये सूप पीना पड़ेगा। ये पाया का सूप है, बकरे का पाया। पाया का सूप है भाई। मंचाओ सूप, मंचाओ है, मंचाओ। हाँ, जूते निकालने के बाद देखो कितना जूतों में से बर्फ निकला है सब। सब अभी नेक्स्ट लोकेशन पे जाएंगे यहाँ से। अंकल सूप बहुत ही गजब बना है, जोरदार है भाई, मस्त है बहुत। ठंडी उड़ गई भाई, ठंडी उड़ गई। ओह भाई बहुत ही बढ़िया है सूप, ठंडी उड़ जाती है, एक नंबर। मना आओ तो ट्राई करना, बहुत ही बढ़िया है। अटल टनल पे रोहतंग पे रौनक पे सूप 50 रुपया भाई। नेक्स्ट लोकेशन पे मंडली। अभी हम अटल टनल के बाहर खड़े फोटो शूट करने। ट्रक सच में बहुत ही लंबी है, 10 किलोमीटर लंबी है भाई। कितने सारे तो एग्जिट गेट दिए अंदर। धूमित मैंने जैकेट वैकेट उतार दिया। अभी उनको गर्मी वर्मी लगेगी। क्या हुआ साहिल भाई?
कुछ नहीं, पकड़ो। आपका वीडियो बनाया। फिर गाइस कैसा लगा रोहतांग जाके? बहुत ही अभी चिल एकदम, अभी चिल कूल हो गया एकदम, चिल हो गया। चलो बढ़िया है। वीडियो बना के वापस चलते। हाँ जगह अभी सबका अनिकेत भाई डब्बा के भागा हमारा बॉडी खा रहा है। देखा था मैंने। गाइस चिकन खाओ और तगड़े मारो, एक ही गोल। चिकन ने बतख खाओ। अब इसके बाद बॉय खा रहे हैं। ओ भाई चला भाई आशिक बनाया। इसके बाद बॉन फायर में जाने का है। So guys, bonfire is on. तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया। हरी जाने मन निकल, आज जुम्मा है, आज का वादा है। मैं आ गया, तू भी जल्दी आ। तू बोली थी अगले जुम्मे को चुम्मा लूंगी, अगले जुम्मे को। आज जुम्मा है, तो आजा, आजा। गुलाबी साड़ियाँ ने लाली लाल लाल, जिसे तेरे बारी राजा फोटो मजा कार। गुलाबी साड़ियाँ ने लाली लाल लाल, जिसे तेरे बारी राजा फोटो मजा कार।